Hello and welcome to VLearn. This is session 10 of TERI 9 and ERP 9, Professional Text Report and Gratuity Report. Topics to be covered: Professional Text Report, Professional Text Computing Report, Professional Text Statement, Gratuity Report, Tracking Loans in Advance, Tracking Loans in Advance Balance, Salary Increment and Arrears Collections, Calculations, Create and Alter the Salary Details. So yes, as we were continuously studying about the payrolls used in the tally and हम tally को tally के अंदर किस तरीके से payroll की पूरी computing करते हैं, इस चीज़ के बारे में जहाँ हम study करते आ रहे हैं, ये session भी same tally के payroll के उसी part की बात कर रहा है, जिसमें professional tax report के बारे में बात की जा रही है, gratuity के बारे में और salary increments के बारे में. यानी कि अगर किसी भी तरीके का professional tax pay करना हो या किसी भी तरीके की gratuity preparations बनानी हो, तो कौन-कौन सी information उसके अंदर required होती हैं और वो कैसे करते हैं. So the first thing was comes into professional tax report कहाँ पर available होता है. We straight away go to the gateway of tally. Gateway of tally में जाने के बाद display menu, then payroll report and then statutory report. Statutory report के अंदर professional tax का एक option आता है, जिस पे क्लिक करने के बाद we will comes into this kind of in a window. We can see that कि एक ये professional tax की window खुल जाती है, जिसके अंदर computations report और statement होती है. यानी कि professional tax को किस तरीके से compute करना है and what are the various statements are there. Now what exactly the professional tax computing report? This is what monthly, which is provide the detail of PT amount that the employer is liable to pay to the professional tax department during the given period. ये एक monthly transactions होती हैं, जिसके अंदर basically ये discuss किया जाता है कि जो हमारे employer हैं वो कितना amount pay करने के लिए liable हैं इस पूरे month के अंदर professional tax department को. This is what the detailed window, or we can say that the main window of PT report. This is a payroll statutory print configuration. जिसके अंदर we will actually give the idea about the professional tax report. This is what the printing part. We can see that कि हर month wise कितनी कितनी transactions या कितने charges जो हैं वो pay किए गए हैं और ये उसका पूरा है. That is April 2008 ABC company. An address and the registration certificate number. और इसकी ये पूरी detailed है कि कितनी amount monthly wise pay की गई है. अगर statement की बात करें, जो कि second part होता है professional tax के अंदर, statement is what professional tax monthly statement is what MIS report showing at the PT employee wise PT contribution detail of the given month. This is what showing the PT employees wise. यानी कि आपका according to employees कितना PT कैसे generate हुआ और कहां से, उसकी पूरी detail यहां पर mention की होती है. This is what again we can say the print preview, in that this is shows like this. Print preview में ये इस तरीके से दिखता है. ये professional tax है, on the monthly statement company की information, और we can say that employee number and employee name. ये employee के पूरे नाम है, A, B, C, D, weekdays, gross wages और value. So that is what the basically comes into the professional tax statement. So statement के अंदर हम लोग एक employee wise basically PT को calculate करते हैं और देखते हैं employee wise PT कितना है, और in the computation part हम लोग employer's responsibility देखते हैं on the whole organization को कितना professional tax pay करना है. Now what is gratuity? Gratuity is a kind of a benefit जो कि एक regular, और we can say that कि बहुत minimum 5 years तक एक servicing करने के बाद employee is liable to get the gratuity. So gratuity is a statutory benefit provided to the employees who have rendered continuously service at least 5 years. So ये एक statutory benefit है जो कि employees को मिलता है, और वो भी उस basis पर जब अपनी service को 5 साल तक continue serve करते हैं. Gratuity benefit is payable on the taxations of the employment, either by the resignation, death, retirement or termination. So in that case, yes, this is kind of in a benefit जो कि एक employees liable करते हैं, चाहे वो retire हो रहे हों, चाहे resign कर रहे हों, या death हो रही हो, या terminations हो रहे हों. So the last drawn basic salary is taken as in a base for the calculation. जो भी last drawn salary होती है employee की, वो salary जो है वो basic calculation के लिए ली जाती है gratuity report के अंदर.
दैट मीन्स ग्रेजुएटरी रिपोर्ट में जब हम लोग किसी भी तरीके की मेंटेनेंस करेंगे या किसी भी तरीके की ऑल्ट्रेशन उसके अंदर करेंगे तो उसमें हम लोग उसकी लास्ट ड्रॉन सैलरी को कंसिडर करेंगे. इन इंडिया बेसिकली द एम्प्लॉई इज एलिजिबल फॉर 15 डेज पे फॉर ईच कंप्लीट ईयर ऑफ सर्विस आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ 5 कॉन्टिन्यूस ईयर ऑफ द सर्विस. दैट मीन्स की एम्प्लॉई इज लाइबल फॉर द 15 डेज पे ऑफ इन ईच कंप्लीटेड ईयर. जितना भी आपका कंप्लीटेड ईयर होता है उसके 15 डेज की सर्विस की पे जो है आप लेते हो इन इंडिया. सो ग्रेटुटी समरी रिपोर्ट बेसिकली प्रोवाइड द कॉम्प्रिहेंसिव इन्फॉर्मेशन ऑन द ग्रेटुटी एलिजिबल सैलरी एंड टोटल ग्रेटुटी अमाउंट दैट इज लाइबल टू बी गिवन टू द एम्प्लॉइज. सो इन दैट केस यस, दिस इज व्हाट द ग्रेटुटी समरी रिपोर्ट बेसिकली हैविंग द इन्फॉर्मेशन अबाउट द एलिजिबिलिटी सैलरीज. तो हमें यह देखना टोटल ग्रेटुटी अमाउंट को कैलकुलेट करने के लिए या समझने के लिए हमें यह देखना पड़ेगा कि एक तो सैलरी कितनी है और 15 डेज की उसकी कितनी सैलरी जो है वो प्रिपेयर होती है. दिस इज व्हाट द विंडो ऑफ ग्रेटुटी रिपोर्ट. वी कैन से दैट यस, दिस इज व्हाट ग्रेटुटी समरी ऑफ एबीसी कंपनी एंड हैविंग एन एम्प्लॉइज इंफॉर्मेशन अकाउंट डिपार्टमेंट से एम्प्लॉय बी दैट इज व्हाट डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ ज्वाइनिंग बोथ एट द सेम टाइम वी आर गेटिंग द अमाउंट टोटल अमाउंट कि क्या उसका ग्रेटुटी अमाउंट बनता है. एट द सेम टाइम मार्केटिंग दिस इज व्हाट अगेन द सेम उनकी ज्वाइनिंग डेट और उनसे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन. इन रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट देयर वाज डी की भी सेम डिटेल्स. एट द सेम टाइम देन एम्प्लॉय ए की डिटेल और एम्प्लॉयज क्यू की डिटेल. सो ये एक डिटेल समरी होती है जो कि एम्प्लॉयज की ग्रेटुटी रिपोर्ट के अंदर और या कह लीजिए कि बेस बनती है ग्रेटुटी रिपोर्ट की कैलकुलेशंस करते वक्त. So now when it comes to particular person, employee A, when its date of birth and joining, gratuity eligible salary is what 17, B 7, 8, 12 and 5. This is what the gratuity eligible salary, मतलब उनकी gratuity को add up करके उनकी salary कितनी बनती है. Now we can see this, like जहां पर हमने इससे पहले वाले विंडो में वी जस्ट ओनली सी देयर ग्रेटुटी एलिजिबिलिटी सैलरीज. नाउ वी हैव अ टोटल अमाउंट ऑफ ग्रेटुटी. नाउ इसमें हम लोगों ने एंट्री की थी उनकी ग्रेटुटी एलिजिबल सैलरी की उनकी कितनी सैलरी बनती है ग्रेटुटी अवेलेबल के हिसाब से. देन वी गेट दी ग्रेटुटी अमाउंट. सो द पर्सन हैविंग एन अ 7-5 एडिंग द टोटल ऑफ द सर्विस जितना भी सर्विस उसने रेंडर किया है इतने टाइम में उस सर्विस को रेंडर करते हुए उनने उनकी ग्रेटुटी को कैलकुलेट कर दिया. सो ग्रेटुटी इज बेसिकली लाइबिलिटी विल बी डिस्प्लेड ओनली वेन द एम्प्लॉयर और डेट ऑफ ज्वाइनिंग इज मोर देन 5 years फ्रॉम द प्रेजेंट डे और द पीरियड ऑफ सिलेक्टेड. यस दैट्स ट्रू कि ये देखना पड़ता है कि उन्होंने 5 साल एक ऑर्गेनाइजेशन में फुलफिल किए हैं कि नहीं किए हैं. अगर 5 साल एलिजिबल नहीं किए तो ऑब्वियसली वो ग्रेटिट्यूड के लिए लाइबल नहीं है और ग्रेटिट्यूड उस केस में उन्हें पे भी नहीं होती है. सो दैट्स कम्स इनटू टू गेट द आइडिया अबाउट दैट पर्सन इज वर्किंग इन द ऑर्गेनाइजेशन फ्रॉम 5 years और नॉट. दिस इज वॉट द होल रिपोर्ट इज लाइक. वी कैन सी दैट एम्प्लॉय बी डेट ऑफ ज्वाइनिंग इज 5 अप्रैल 2002 टिल डेट 30 सितंबर 2008. Number of month worked is 1. Gratuity day of month is 15. Gratuity eligible salary is 7. So in that case, month from and month to 60. Obviously, 1 month 60 and then it comes to 120. And uski calculation mein 15 se ye ek total amount aa jati hai. So now this is what they actually getting the idea about the gratuity. ये एक individual employees के बारे में बता रहा है कि एक individual employees की जो gratuity calculations होती हैं वो किस तरीके से होती हैं. And this is all giving the sum up the idea of a gratuity which is used in the organization. Now tracking loans and advance. Tracking loans and advance is basically generating कि अगर किसी तरीके की advancement या किसी भी तरीके के loans generate होते हैं तो उनकी entries कहाँ और किस तरीके से की जाती है. So Tally ERP 9 payable facility tracking on a of loans and advance paid to the employees are and allow the defining simple to complex criteria of recovering of such advance. अगर आप किसी भी तरीके के advance payment को rise up कर रहे हो और advance pay कर रहे हो तो definitely उसका कहीं ना कहीं recovering criteria होगा. So the loan advance can be recorded in the complete or the number of installed from the employee salary. So एक पूरा loan और advance की recoverment और उसकी installment को check किया जाता है and then it is comes into the working.
नाउ द क्वेश्चन अराइजेस कि उसकी वर्किंग या उसका प्रोसेस किस तरीके का होगा. सो द प्रोसेस ऑफ ट्रैकिंग द लोन एडवांस वॉज लाइक यू हैव टू फर्स्ट क्रिएट द सैलरी एडवांस डिडक्शन पे हेड. आपको एक पे हेड बनाना होगा जो कि सैलरी एडवांस डिडक्शन का होगा. देन डिसबर्समेंट ऑफ लोन्स एडवांस टू द एम्प्लॉई. अगर किसी भी तरीके की डिसबर्समेंट ऑफ लोन्स हैं तो आपको वो भी बतानी पड़ेंगी. देन ऑल्टर और क्रिएट द सैलरी डिटेल टू इंक्लूड द लोन्स पे हेड इन द सैलरी डिटेल्स. दैट मीन्स ऑल्टर एंड क्रिएटिंग द सैलरी डिटेल्स. आपको पूरी एक कोई भी अगर ऑल्ट्रेशन हैं या कोई भी चेंजेस हैं उसकी सैलरी और उसके पे के अंदर, सो यू हैव टू मैंशन दैट ऑल्ट्रेशन और क्रिएटिंग सैलरी डिटेल्स. Then after recovering the loans advance pay, during the payroll processing, that means you have to basically come with recovering of a loans in advance. आपका जो भी loan या advance है आप उसकी recovering में उसका एक recovering account बनाएंगे या recovering processing करेंगे. Then stopping the loan advance deduction. Finally when the all the amount is recovered, because that is what recovering was start from the salary deductions, so उसके बाद वो loans जो advancement होती है deductions होती हैं उसे बंद कर दी जाएंगी. So this is what one of the very simple process of tracking the loans and advance given. Now a payment of loan and advance, it is what somewhere debit the salary advance deduction ledger with required amount. एक रिक्वायर्ड अमाउंट के साथ जब आपकी सैलरी से किसी तरीके की डिडक्शंस होती हैं, दैट्स कम्स इनटू द पेमेंट ऑफ लोन्स इन एडवांस. सो टेली आरपी 9 डिस्प्ले अ सब फॉर्म टू एलोकेट दिस डेबिट टू द कॉस्ट सेंटर. सिलेक्ट द रिक्वायर्ड एम्प्लॉइज नेम एंड एक्सेप्ट द सब फॉर्म्स. दैट मीन्स दिस इज वॉट द पेमेंट ऑफ लोन एडवांस विंडो. इसके अंदर वी कैन से दैट द कॉस्ट अलॉटेड फॉर द सैलरी एडवांस डिडक्शन इज रुपीज 10,000. दैट मीन्स 10,000 इज वॉट समवेयर द लोन इज गिवन. सो प्राइमरी कॉस्ट कैटेगरी एम्प्लॉय ए 10,000. यू हैव टू मैंशन दैट पर्टिकुलर अमाउंट कि कितनी सैलरी डिडक्शन वॉज प्रिपेयरिंग. दिस इज वॉट द वाउचर क्रिएशन. नाउ जहाँ पर हम लोग एक वाउचर क्रिएशन शुरू करते हैं जिसके अंदर पूरी एंट्रीज आती हैं कि सैलरी डिडक्शन है इस किस कैटेगरी में है. लोन्स एंड एडवांसमेंट की 10,000 कैटेगरी में टोटल अमाउंट इज 10,000. दिस ट्रांजैक्शन इज राइट, यस, तो यू हैव टू एक्सेप्ट इट. देन दिस इज व्हाट द क्रिएट ऑल्टर सैलरी ऑफ द एम्प्लॉय. अब ये ऑल्टरेशन है सैलरी के अंदर, जहां पर इस विंडो के अंदर हम लोगों ने उसकी डिडक्शंस बताई थी ऑन द बेसिस ऑफ लोन. अब यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि एडवांस सैलरी डिडक्शन का एक अपडेशन और आ गया है. दैट मीन्स कि अब इस अकाउंट की डिडक्शन जो है उस एम्प्लॉइज की सैलरी में से होगी. सो दैट्स कम्स इनटू दिस पार्ट. तो वी कैन सी दैट ये एक वैल्यू एड हो जाता है ऑन दी सैलरी डिटेल ऑल्ट्रेशन. जब आप यहाँ पर किसी तरीके की वाउचर एंट्री करते हैं तो यहाँ पर वो चेंज शो हो जाता है. नाउ दिस इज वॉट एम्प्लॉइज ए सैलरी एंड देन दी बेसिक पे उसकी क्या है, हाउस रेंट कितना है, कन्वेंस वेरिएबल पे, प्रोफेशनल टैक्सेस, पीएफ डिडक्शन, टैक्स डिडक्शंस, पीएफ कंट्रीब्यूशन, सैलरी एडवांस, तो इन सब की टोटल. नाउ व्हाट इज टू ट्रैक अ लोन एडवांस बैलेंस. अब जब किसी तरीके से हमें लोन्स को ट्रैकअप करना होता है या किसी भी तरीके का एडवांस बैलेंस देना होता है तो क्या किया जाता है. सो दैट इज व्हाट वेरी सिंपल, गो टू गेटवे ऑफ टेली, डिस्प्ले, देन पेरोल रिपोर्ट, देन स्टेटमेंट रिपोर्ट. स्टेटमेंट रिपोर्ट के बाद हम लोग जाते हैं एम्प्लॉय ब्रेकअप ऑफ द पे हेड, एम्प्लॉयज ब्रेकअप टू द पे हेड, और फिर उसके अंदर सैलरी एडवांस डिडक्शन की बारे में बात करते हैं. सो एम्प्लॉयज ब्रेकअप पे हेड, एम्प्लॉयज ब्रेकअप पे हेड का भी हमें एक वी कैन से दैट एक जैसे उस पर क्लिक करते हैं तो इस तरीके की विंडो खुलती है जिसके अंदर उसके उससे रिलेटेड सारे डिडक्शन को मैंशन किया जाता है. नाउ वंस द लोन अमाउंट इज रीपेड, we can remove the salary advance deduction pay head from the salary details from the relevant employee to avoid the erroneous deductions of the salary advance during the payroll voucher. That's very true. जब सारी payment pay हो जाती है तो उसके बाद it is very much required कि उनकी salary में से वो deductions अब बंद कर दी जाए, because you already recover all the amounts from your loans or advancements. So salary of an employee that get revised periodically to the higher salary is known as increment. अब यहाँ when it's was deleted, that means कि हमने जो भी voucher या जो भी ledger बनाया होता है उसकी entries को हम लोग delete कर देते हैं, रोक देते हैं. Next is what basically discussing about salary increments. Salary increment is all about जब हम किसी भी periodical basis पे updation करते हुए ये बताते हैं कि employee की salary कितनी है और किस तरीके की है. So when such increment is given retrospectively, its amount to calculation and payment of arrears are there. Tally payroll supports such revisions both as a prospective
चेंज एंड ऑल्सो द रेट्रोस्पेक्टिव चेंज. सो इन दैट केस अगर किसी भी तरीके का चेंज होता है तो वो चेंज इज बेसिकली रिक्वायर्ड टू मैंशन. देन सैलरी इंक्रीमेंट एंड एरियाज कैलकुलेशन कंसिडरिंग द सिनेरियो ऑफ दिस, कि हम लोग एक पूरे साल की कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए उनकी सैलरी रिडक्शन को करते हैं. सो दिस इज व्हाट द सैलरी ऑल्टरेशन डिटेल. ऑल्टरेशन डिटेल अगेन, जब आप किसी तरीके का सैलरी इंसेंटिव वैल्यू बनाते हो, सो दैट इज व्हाट यू हैव टू कॉपी फ्रॉम द प्रीवियस वैल्यू और फ्रॉम प्रेजेंट वैल्यू और स्टार्ट रिफ्रेश. दिस इज व्हाट द काइंड ऑफ सैलरी डिटेल्स. अगर उसकी सैलरी डिटेल्स में किसी तरीके की ऑल्टरेशन करनी है, लाइक ये 10 अप्रैल 2008 तक का सिनेरियो था, नाउ इट्स 1 जुलाई 2009, दैट मींस न्यू मंथ इज स्टार्टेड. सो आपको यही सारी डिटेल एज इट इज चाहिए, या आपको प्रेजेंट वैल्यूज के साथ चाहिए, या स्टार्ट अफ्रेश के साथ चाहिए? तो यहाँ पर इस चेंजेस को अडॉप्ट करते हुए, कॉपी फ्रॉम द प्रीवियस वैल्यू, वी कैन क्रिएट दिस ऑल्टर्स इन द सैलरी. सो वी कैन से दैट जब हम लोगों ने इस पर क्लिक किया कॉपी फ्रॉम द प्रीवियस वैल्यू, कॉपी फ्रॉम द प्रीवियस वैल्यू के बाद पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन एज इट इज दोबारा से यहाँ पर आ जाती है. सो दैट वॉज कम्स इन टू द क्रिएट ऑल्टर सैलरी डिटेल्स. सो येस, देर आर फ्यू क्वेश्चन विच यू हैव टू डू इट योर सेल्फ. सबसे पहले, वॉट इज ग्रेटुटी एंड हाउ ग्रेटुटी रिपोर्ट इज प्रिपेयर. ग्रेटुटी क्या होती है और ग्रेटुटी की रिपोर्ट किस तरीके से प्रिपेयर की जाती है. दूसरा, वॉट इज पी टी स्टेटमेंट. पी टी स्टेटमेंट क्या होती है. पी टी इज ऑल अबाउट दी प्रोफेशनल टैक्सेस, और वो स्टेटमेंट्स क्या होती हैं आपको ये बताना है. सो येस, दिस इज ऑल अबाउट फॉर द टुडेज सेशन. वी आर वाइंडिंग अप हियर. थैंक यू सो मच. हैप्पी लर्निंग. वी लर्न.